हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि यूनियन कैसे फिटिंग किया जाता है। देखिए दोस्तों, पहले यूनियन को खोलना है, फिर सॉल्वेंट लगाना है, फिर इस तरह भी सॉल्वेंट लगाना है, फिर पुश करना है। पुश करने के बाद और एक पार्ट जो है इसमें ले लेना है और इस तरह से सॉल्वेंट लगाना है। दोनों पार्ट को सॉल्वेंट लगाना है, पाइप में भी और यूनियन में भी सॉल्वेंट लगाना है। सॉल्वेंट लगाकर पुश करना है। पुश करने के बाद जो है देखिए ये यूनियन जो है फिटिंग हो गया। देखिए, अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक करना दोस्तों। थैंक यू।